आज बहुत ही एक्साइटिंग डे है बिकॉज हमारा चैनल 1 ईयर कंप्लीट कर रहा है आज. मुझे तो समझ नहीं आ रहा, आई एम सो हैप्पी. आई एम एक्चुअली ओवर द मून बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि मुझे लगा नहीं था कि मैं एक साल भी कंप्लीट कर पाऊंगा. इट्स वन ऑफ द मोस्ट हार्डेस्ट पार्ट्स अबाउट कंप्लीटिंग यूट्यूब इज द फर्स्ट ईयर. इफ यू कांट सर्वाइव द फर्स्ट ईयर देन इट्स रियली हार्ड, बट आई हैव Yay! Finally survived the first year. Aaron chala gaya hai apne daycare pe, Anchal chali gaya kaam pe. I was home working from home, so I thought I'll quickly make a coffee and then uske baad aap logon se bahut sari baatein kar di. Aaj bahut acha din hone wala. Let's go. I've got the coffee glass. Isme dalte hain thodi si sugar and coffee. And the best part is, main ek badi cute cheez leke aaya hu. और आपको दिखाता हूँ वो करती क्या है. तो अब एक प्रॉब्लम हो गई है, ये जो है ना ये मिल्क फ्रॉथर है, इसके अंदर एक चीज जाती है जिससे मिल्क फ्रॉथ होता है और हीट होता है. अनफॉर्चुनेटली वो मिसप्लेस हो गई है. आंचल ने पता नहीं कहाँ रख दिया, अब वो घर आएगी तब बताएगी. तो कॉफी का प्लान तो कैंसिल. तो आंचल अभी आने उसके बाद ही कॉफी पियेंगे. सुबह से प्लान कर रहा था कि वीडियो शूट करेंगे बट कर ही नहीं रहा था क्योंकि हिम्मत ही नहीं हो पा रही थी. फीवर के अंदर कहाँ हिम्मत हो पाती ना. बट फाइनली मैंने टाइम निकाला, थोड़ी सी मैंने अपने आप को पुश किया. मैंने कहा नहीं, वी हैव टू डू इट, लेट्स गेट इट डन एंड डस्टेड. आप लोगों का इतना प्यार है, इतना तो बनता है मेरी तरफ से. बहुत ही इमोशनल जर्नी रही है. आज का दिन भी मेरे लिए बहुत ज्यादा इमोशनल था. नॉट फॉर एनी रीजन, इज जस्ट दैट कि यू नो आपने सोचा होता है एंड वो आप कर रहे होते हो एंड देन उसका टाइम पास हो जाता है. इन द सेंस कि एक साल निकल गया वो सब कुछ करते हुए एंड देन यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट चैलेंज इन योर लाइफ. इट्स जस्ट अमेजिंग. यू नो मैंने सुबह बैठ के देखा कि वी प्रोड्यूस मोर देन 85 व्लॉग्स, अराउंड 200,000 व्यूज ऑन आवर चैनल. द सब्सक्राइबर काउंट इज गेटिंग टू 1600. सो ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, थैंक यू so much for subscribing. I really appreciate it. And if you believe that, you know, this video is probably going to be helpful to your other people as well, or you believe that my channel is going to be helpful to other people in terms of entertainment or anything, just pass it on, man. Thank you so much for that. Really appreciate it. So my journey has been really, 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 really nice. I have loved each and every moment of me producing my vlogs for YouTube. This has been a very challenging time because I learned so much new stuff. I can't put it into words that how much, you know, I have learned over the time, how much I have learned in terms of filmmaking, in terms of how you rush your camera, how the sound works in your audios, and small stuff. But ye choti choti cheeze na bahut matter karti hai at the end of the day, because aapko make sure karna hota hai ki aapki video bhi crisp hai, sound bhi crisp hai, aur baki sari cheeze bhi crisp hai. Ye mere sath bhool hui thi, sabse badi problem hui thi, because I forgot my mic in Melbourne jab main New Zealand trip pe gaya tha recently apne abhi. And uske baad kya, jab ek bari aap kisi चीज को भूल जाते हो एंड देन वॉइस रिकॉर्ड करना बहुत डिफिकल्ट हो गया था. मेरा पूरा का 4 दिन का जो ट्रिप है ना वो बेसिकली उसकी वजह से खराब हो गया. बट आई लर्नड अ लॉट ऑफ स्टफ. पहली बार मैं व्लॉगिंग के पर्पस के लिए जा रहा था, ट्रैवल करने के लिए, एंड देन सबसे मेन चीज ही मैं भूल गया. बट कोई बात नहीं, गलतियां इंसान ही करते हैं, दैट्स हाउ यू लर्न. बट नाउ आई हैव अ चेकलिस्ट इन प्लेस व्हिच आई यूज व्हेनेवर आई एम ट्रैवलिंग आउटसाइड, सो दैट की सारी चीजें एक बैग के अंदर एंड देन आउट ऑफ इट. अब हमारा चैनल जो है एक न्यू डायरेक्शन लेने वाला है, बिकॉज first thing what I am doing right now is I am going to change the name of the channel. So it's going to change from Desi Dad Vlogs to Sid Sharma Vlogs. That's me, Sid Sharma. So yeah, the vlogs going to change to Sid Sharma Vlogs. Second thing hai, bahut alag alag aur naye tarike ka content aane wala hai. You guys are going to absolutely fall in love with it and I can 100% guarantee you ki ye hone wala hai. Bahut sari aisi cheeze hain jo abhi tak aapne nahi dekhi hongi, bahut sari aisi cheeze hain jo abhi tak maine explore nahi kari hain, but hum explore karenge aur dheere dheere continuity ke andar leke aayenge un cheezon ko. And then there's another plan that I have in place right now. Mujhe Aaron ke liye ek channel bhi create karna hai bachcho ke liye. So for some ideas, I'm looking forward to you giving me some ideas in terms of what we should do for a kids channel. But if not, then we'll just start something. Abhi kya karenge? Abhi hum thodi der mein Anchal aane wali hai, coffee piyenge aur enjoy karenge, and then we'll just keep talking to each other all throughout the day. Mausam dekh lo, kitna kharab ho rakha hai bhai, buri halat hai, barish ho rakhi hai. Lo, Anchal bhi aa gayi. ये थी वो आइटम जो अब मिल गई है, तो इसका क्या करना है हमें, इसको लेना है, ये मैग्नेटिक है, एंड देन पुट इट इन हियर. ये आ गया यहाँ पे. अब इसमें जाएगा दूध बस. और ये है असली मशीन. पहले इसको प्लेस कर देते हैं इसके ऊपर, स्टार्ट लाठे. अब आप देखोगे ये इसके अंदर ना घूमना शुरू हो जाएगा. कूल है ना. अब मैं इसमें डाल दूंगा कॉफी और चीनी.
यार मैंने इसको बोला तेज बोलो, जरा सुन लो एक बारी। तो मैं अभी बात कर रहा था इन लोगों से कि आज हमारी 1 ईयर एनिवर्सरी है। ओह यार, हमारी नहीं, हमारी, हाँ मुझे पता है, YouTube की। तो यही बात कर रहे थे हम लोग। तो मैं यही कह रहा था कि यार हमारी जो जर्नी है वो बहुत अप्स एंड डाउन्स के साथ रही। बहुत बहुत बारी क्विट करने का भी मन में आया, हर एक चीज में आता है वो तो इंसान को। सेल्फ डाउट तो हर एक बंदे को होता है। दैट्स हाउ यू बिल्ड कॉन्फिडेंस एंड दैट्स हाउ यू गेट अवे फ्रॉम समथिंग व्हिच इज पुशिंग यू बैक और पुलिंग यू बैक बेसिकली। तो यूट्यूब ने बहुत हेल्प किया। पिछ में मैंने अराउंड 2-3 महीने पोस्ट भी नहीं किया ड्यू टू अ लॉट ऑफ सर्कमस्टेंसेस, बट उसके अंदर डीमोटिवेशन एक वन ऑफ द बिगेस्ट सर्कमस्टेंस था मेरा, जिसके अंदर मैं बहुत ज्यादा डीमोटिवेटेड था। बट देन आई रियलाइज्ड कि रोम वाजंट बिल्ट इन अ डे, इट टुक टाइम। एंड एज अ बिजनेसमैन आई नो नन ऑफ द बिजनेसेस आर बिल्ट इन अ डे। ऐसा नहीं हो सकता कि आप फर्स्ट डे अपना बिजनेस लॉन्च करोगे और 10 दिन बाद वो बिजनेस करोड़ों लोगों के पास होगा या करोड़ों लोग उसको यूटिलाइज कर रहे होंगे। तो दैट्स द एनालॉजी दैट आई हैव टुवर्ड्स द चैनल। एंड आई रियलाइज्ड कि यार कोई बात नहीं, हम लोगों ने तो ये करना है, दिस इज व्हाट आई वांट टू डू, कोई फर्क नहीं पड़ता। एंड देन आई सेट अप अ फ्यू चैलेंजेस फॉर मायसेल्फ। जब हम लोगों ने ये चैनल खोलना था तो उसमें से सबसे पहला एक चैलेंज था कि हम लोग क्या किस टाइप का कंटेंट प्रोड्यूस करेंगे। चलो वो सारे के सारे टिक बॉक्सेस हो गए कि फैमिली कंटेंट, रियल एस्टेट कंटेंट, ट्रैवलिंग कंटेंट, फूड कंटेंट, दिस इज व्हाट वी डू इन नॉर्मल डेली लाइफ, सो परफेक्ट सिनेरियोस यू नो। एंड देन उसके बाद टाइम वाज अ बिग चैलेंज। हाँ, टाइम बहुत चैलेंजिंग हो जाता है क्योंकि आप काम भी कर रहे होते हो एंड देन आपको व्लॉगिंग भी करनी होती है, एडिटिंग भी करनी होती है, क्योंकि मैं सब कुछ खुद करता हूँ। मैं अपनी स्क्रिप्टिंग भी खुद करता हूँ, अपनी एडिटिंग भी खुद करता हूँ, शूटिंग भी खुद करता हूँ, एवरीथिंग इज डन बाय मी, सो इट टेक्स टाइम। दैट्स व्हाई अब मैंने 100% कंफर्म कर दिया, दैट्स व्हाट आई वाज टेलिंग, कि वेंसडे एंड संडे को 100% व्लॉग्स आएंगे ही आएंगे। And then थोड़े time के अंदर when we have a lot more audience growing into the channel, we'll probably have more days added into it. Yeah, तो अब almost 4 o'clock हो चुके हैं। अब Aaron को pick करने का time है। Aaron को pick करेंगे, उसको haircut के लेके चलेंगे and then उसके बाद हम लोग शाम को chill करेंगे, कुछ चलते हैं dinner विनर करने के लिए, enjoy करने के लिए, moment को celebrate करने के लिए। It has been a journey. It has really been a journey. I really wanted to thank each and every one of you for becoming a part of this channel. Thank you for subscribing and you know I really appreciate all your comments, all your likes and you know all the suggestions that I get through my channel, so I really appreciate it. Keep the love coming in, keep the shower keep the shower on shower chalta rehna chahiye. So yeah, keep showering your love and that's exactly what we're looking forward to. Yeah and please make sure aap mujhe thode ideas bhi do. Socho ki Aaron ka jo channel hoga uska naam kya rakh sakte hain. ये कौन आ गया? कौन आ गया? हाय, कौन आ गया? हाय, आई लव यू हाउ वाज योर डे बुबू? गुड. डिड यू हैव अ गुड डे? डिड यू हैव अ गुड डे? वी आर गोइंग फॉर अ हेयर कट नाउ. वी आर गोइंग फॉर अ हेयर कट नाउ. हां, लेट्स गो. चल जाओ मामा पास. आओ इधर आओ, सुनो. Hi Aaron, are you ready for the haircut? Are you ready for the haircut? दिख रहा है इसने मुंह पे सब जगह नाखून मार रखी, यहाँ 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 भी मार रखा है नाखून. डेली की एक चोट है, चपेट एक मुंह पे, चपेट एक मुंह पे, चपेट. चलो लेट्स गो टू द बाबा नाउ. अनफॉर्चुनेटली जो इससे पहले वाला बाबर था वो बहुत बिजी था भाई, वहाँ पे 10 बंदे वेट कर रहे थे. तो हम दूसरी जगह पे जा रहे हैं, है ना यार? आज तो हमने बाल कटाने ही कटाने हैं क्योंकि कल हमने पार्टी भी जाना है. कल पार्टी भी जाना है ना? चलो आओ. ओपन है तो अपने पास ऐसे. हाँ, गुड बॉय, खोलो, मैं हेल्प कर रही हूँ. ये वाओ, ये Aaron, show me your face, कैसा लग रहा है? Oh wow, new haircut, ठीक कर लो इसको. भाई ये बच्चा बाल नहीं कटवाता भाई, इसने परेशान कर दिया. रोता रहा रोता रहा रोता रहा, रेचल दिखा दी, सब कुछ कर लिया, बट फिर भी ये बच्चा नहीं माना. हाँ, टेंट्रम जो बच्चे करते हैं. रोया तो खैर क्या ही. अब देख लो जरा इसके चेहरे पे शक्ल, मतलब इसके चेहरे पे खुशी देख लो जरा एक बार इस टाइम पे. हाय एरन, कैन आई गेट अ किस?
चलो अब घर चलते हैं, इसको नहलाना है। मेरी खुद की बुरी हालत हो गई, मेरे ऊपर बाल ही बाल हो चुके हैं, बट मैं तो कपड़े चेंज कर लूंगा, नहाऊंगा नहाऊंगा नहीं। अब मैं बाल ही बाल हो चुके हैं सारे कपड़ों पे। अब कर देते हैं एरन का बाथ तैयार। He's gonna have a quick bath and then good to go। यार मन कौन है, कौन है ये, है कौन है ये, ये छोटू सा बच्चा कौन है, ये ऐसे कैसे सो रहा है पापा के साथ, इसको नीनू आई है, अभी तो शोके उठा है छोटा सा बच्चा, अभी तो उठा है शोके। और मैं बच्चा, मैं बच्चा टायर्ड है, तो अभी अपने डिनर पे जाना है। Alright, so there's a change in plan because Aaron सो रहा है और वो काफ़ी परेशान था, दिन में उसने अच्छी तरह नींद नहीं ली है, so we've decided कि हम लोग खाना बाहर से लेके आएंगे और घर पे खाएंगे आराम से। सो लेट्स गो गेट सम फूड। और खाना लेने के लिए हम लोग जा रहे हैं अपनी फेवरेट जगह के ऊपर, जो हमारे यहाँ के लोकल फूड ट्रक्स हैं, वहाँ पे एक हमारा फूड ट्रक है जो हमारा फेवरेट है, बेहतरीन खाना बनाते हैं वो लोग, सो वहाँ से खाना पिक करेंगे। I'll show you what I've ordered. It's really cool. वो उनका सबसे बेस्ट चीज़ है जो मैंने ऑर्डर करी है। ये आ गए अपने फूड ट्रक्स। चुका है। मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि एरन उठ गया है? Oh, hi, good morning. यहाँ से आया है खाना। First box, second box and third box. ये है बटर चिकन। इसके अंदर ये खोलते हैं। I think ये है spring roll. Oh, spring roll. Best होते हैं इनके। Oh, fried momos. Yeah, yeah. ये रहे अपने momos. Momo. मजेदार। मैं दर्द में पहली बार खा रहा हूँ। अब डालते हैं स्प्रिंग रोल। ये देखो स्प्रिंग रोल के ऊपर चाउमीन भरी हुई है, प्रॉपर वाली जैसे कहते हैं ना, स्प्रिंग रोल, हरी चटनी एंड माय माउथ। और पीछे देख लो मिस मोनी चल रहा है, क्योंकि भाई साहब अभी सो के उठे हैं, मूडी हो रहे हैं, खाना नहीं खा रहे। ये देख लो जरा इसके इसके खाने के नाटक हैं। ये खाना नहीं खा रहा है, इसकी माँ ने देखो हाथ में डाला हुआ चम्मच मगर फिर भी नहीं। Aaron, come on man, have some food buddy, go have some food। खाना क्यों नहीं खा रहे आप? कमोनी बंद करो पहले तो। Aaron, खाना क्यों नहीं खा रहा? खाना ही नहीं खा रहा ये। खाना खाना naughty boy। चलो गाइज, थैंक यू सो मच फॉर ट्यूनिंग इन टू दिस व्लॉग। आई होप यू गाइज हैव अ गुड वन। सी यू इन द नेक्स्ट वन। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड टेक केयर ऑफ योर फैमिली। टाटा, बाय बाय, गुड नाइट।